हेलो दोस्तों, ये हमारा मोटो का फ़ोन है। इसमें बैटरी जैक लगाना है और बैटरी जैक मेरा ये दूसरे बोर्ड से निकाला हुआ है। मैं इसको इसमें फिक्स करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो हम लोगों को ये याद रहता है कि जो टेम्परेचर होता है ना, इस टेम्परेचर को हम लोग डाउन करेंगे, क्योंकि इस टेम्परेचर में हमारा बैटरी जैक खराब हो जाता है। बैटरी जैक को बदलते समय हम लोगों को हीटिंग पर अक्सर ध्यान देना पड़ता है, जिससे कि हमारा बैटरी जैक प्रॉपर लग जाए और वो बैटरी जैक ख़राब ना हो। तो यहाँ पर मैं हीटिंग रखूँगा 251 रखा हूँ, जिससे कि ये फिक्स हो जाए अपनी जगह पे। जैसे कि मेरा देखिए जैक लग गया है। ओके।